फिर से बोलो, फिर से। राइट की तरफ जो है ना, थोड़ा बकल कर रहा है राइट की हाँ। तरफ, है ना? हाँ जी, हल्का सा, ऐसे जा रहा है। हल्का सा बकल कर रहा है। हमें पता लगता है नाक की सीध से इससे। ओके। हाँ, ये नाक की टिप और ठुड्डी की टिप बराबर होनी चाहिए, तो हल्का सा राइट की तरफ बकल कर रहा है। कर देते हैं सेटअप। ढीला छोड़ो बस, आ करो बस। खोलो खोलो, आ करो। आउच। वेरी गुड। ये अपर सर्वाइकल